नमस्कार, बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्पिरिचुअल। मैं हूं आकाश। नेक्स्ट नाइन स्पिरिचुअल की खास और स्पेशल सीरीज में आज हम बात करने वाले हैं घर से जुड़े हुए कुछ उपायों के बारे में। ये तो आप जानते ही हैं कि वास्तुशास्त्र का चलन काफी तेजी से हिंदुस्तान जैसे देश में चल पड़ा है। हर कोई वास्तु के हिसाब से जीवन जीने की कोशिश भी जरूर करता है। आज हम आपको अपनी इस स्पेशल और खास रिपोर्ट में बताने वाले हैं पशु पक्षी से जुड़े हुए कुछ उपायों के बारे में। जी हाँ, अक्सर आपने देखा होगा कि हमारे घरों में भी बहुत सारे पालतू पशु या पक्षी होते हैं और उनका हमारे जीवन में क्या क्या महत्व होता है। तो आपको अपनी इस खास और स्पेशल रिपोर्ट में आपको बताते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि हमारे घरों में कुत्ता लोग जरूर पालते हैं। तो ऐसा माना जाता है कि अगर कुत्ता मानव यानी कि देखा जाए तो मनुष्य से भी ज्यादा कुत्ता वफादार होता है। इसलिए अगर हम घर को अपने घर में कुत्ते को पालते हैं तो ये कहीं ना कहीं नकारात्मक शक्तियों को भी खत्म कर देता है। यानी कि हमारे घर में जो दिक्कत जो परेशानी थी उन सब से भी हमें छुटकारा जरूर मिलने लगता है। वहीं कई बार आपने देखा होगा कि काले कौवे को भोजन कराना भी काफी ज्यादा शुभ माना गया है। मान्यता ये भी है अगर हम काले कौवे को रोजाना भोजन कराते हैं तो आपको इससे आपके शत्रु का नाश भी हमेशा हमेशा के लिए हो जाएगा। वहीं आपका कल्याण भी जरूर होगा। अक्सर आपने देखा होगा कि गाय को हिंदू धर्म में काफी ज्यादा शुभ माना गया है। मान्यता ये है कि अगर हम अपने घर में गाय पालते हैं या फिर रोजाना हमारे घर के बाहर कोई भी गाय आ जाती है और उस गाय को अगर हम रोटी रोजाना देते हैं तो इससे हमें बहुत ज्यादा शुभ फल की प्राप्ति होती है और हमारे जीवन के सारे कलेश भी आसानी के साथ दूर हो जाते हैं। वहीं अक्सर आपने देखा होगा कि घरों में तोता लोग पालते हैं तो तोते को भी काफी ज्यादा शुभ माना गया है। माना जाता है कि अगर आप, क्योंकि उसको सीधे बुध ग्रह से जोड़कर देखा जाता है, अगर घर में तोता पालते हैं तो आपकी जो कुदृष्टि है, जो आपके घर में नकारात्मक शक्तियां हैं, जो बुरी शक्तियां हैं, उन सब से भी आपको छुटकारा जरूर मिल जाएगा। ये काफी ज्यादा शुभ भी माना जाता है। वहीं घर में घोड़ा पालना भी काफी ज्यादा शुभ बताया गया है। ऐसा माना जाता है कि जो घर में अपने में घोड़ा पालते हैं उन लोगों को बहुत ज्यादा फायदा होता है। वहीं अगर आप घर में घोड़ा नहीं पाल पा रही हैं तो आप काले घोड़े की नाल भी अपने घर में लगा सकते हैं। इससे आपकी नजर में, आपके घर में जो नकारात्मक शक्तियां हैं वो दूर हो जाएंगी और लाभ भी आपको जरूर होगा। वहीं हाथी को केला खिलाने से राहु और केतु के नकारात्मक प्रभावों से मुक्ति आपको जरूर मिलेगी। आपको जहां भी हाथी दिखे आप उसको केला खिलाएं तो फायदा जरूर होगा। वहीं अक्सर आपने देखा होगा कि बहुत से लोग रोजाना मछलियों को आटे की गोलियां खिलाते हैं। तो ऐसा माना जाता है कि आटे की गोलियां मछलियों को खिलाने से या फिर अपने घर में एक्वेरियम में अगर आप मछलियों को दाना देते हैं तो इससे आपको बहुत ज्यादा कष्टों से मुक्ति जरूर मिलेगी। और आप अगर सीधे तौर पर कबूतरों को शिव और माँ पार्वती से जोड़कर देखा गया है, अगर आप कबूतरों को दाना देते हैं तो इससे भी आपको शुभ फल की प्राप्ति होती है और आपका बहुत ज्यादा कल्याण भी हो जाएगा। तो दर्शकों, आज के इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही। हम फिर हाजिर होते हैं किसी अन्य जानकारी के साथ, किसी अन्य मुद्दे के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए, बने रहिए नेक्स्ट नाइन स्पिरिचुअल के साथ। और हाँ, हमारे चैनल नेक्स्ट नाइन स्पिरिचुअल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और ताजा अपडेट के लिए हमारे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। नमस्कार।